अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग गाइस। ये मेरा प्रेगनेंसी का थर्ड ट्राइमेस्टर है और मैं ज़्यादातर खाना घर पे बनाती हूँ। ब्रेकफास्ट में दूध और कॉर्नफ्लेक्स लिया, उसके बाद आटा गूंद लिया, फिर चने की दाल भिगो के रख दी। ऑयल में प्याज और लहसुन फ्राई करने के बाद मसाले ऐड कर रही हूँ और फिर थोड़ी देर बाद टमाटर ऐड करके अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद मैं चने की दाल ऐड करूँगी, पानी ऐड करके बॉइलिंग वाटर, देन प्रेशर पे रख दूँगी। साथ ही साथ मैं रोटियां बना रही हूँ और अब चने की दाल रेडी है। आप देख रहे हैं अब भी धुआं निकल रहा है। सैलेड बहुत यमी थी और चने की दाल भी। स्नैक्स में मैंने फ्रूट्स को एंजॉय किया और उसके बाद रात के खाने के लिए मैंने चिकन और पोटैटोज़ को बेक कर लिया। बहुत मज़ा आया। इट वाज सो यमी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।